Amir al-Mu'mineen Hazrat Sayyidina Umar Farooq radiyallahu ta'ala anhu said that he heard from our holy prophet sallallahu alaihi wasallam saying, if you trust in Allah as per rules, then Allah will give sustenance to you, as Allah giving sustenance to the birds, which means the bird will go early in the morning with hungry and return in the evening with their full of stomach. My dear friends, which means Allah is giving sustenance to the birds. Amir al-Mu'mineen Hazrat Sayyiduna Umar Farooq radiyallahu ta'ala anhu खुद इरशाद फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने सुना कि हमारे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, अगर तुम अल्लाह पर तवक्कुल करते हो, अल्लाह पर यकीन रखते हो, जैसा कि यकीन रखने का हुक्म दिया गया, तो अल्लाह तुम्हें रिस्क देगा जैसे अल्लाह परिंदों को रिस्क देता है। वो सुबह सुबह उठ के रिस्क की तलाश में जाते हैं भूखे, मगर जब शाम को वापस आते हैं वो शिकम सैर होके लौटते हैं, यानी कि अल्लाह उन्हें रिस्क देता है, क्योंकि परिंदे भी अल्लाह पर तवक्कुल करते हैं। यू हैव टू वर्क hard, you have to work physically, then you have to trust in Allah. Surely Allah will give sustenance to you. It is a proven fact, the person who trusts in Allah, that person don't die because of hunger. यानी कि मेहनत करना चाहिए, फिर उसके बाद अल्लाह पर यकीन भी रखना चाहिए, तो जरूर जरूर अल्लाह हमें रिस्क जरूर देगा। मेरे प्यारे दोस्तों, ये बात तजुर्बे की भी है और ये बात प्रूव भी हो चुकी है। जो इंसान अल्लाह पर तवक्कुल करता है, जो इंसान अल्लाह पर ईमान और यकीन रखता है, वो इंसान कभी भी भूखा नहीं मरता, क्योंकि अल्लाह उसको रोजी देता है। इसीलिए हमको चाहिए कि हमें अल्लाह पर तवक्कुल रखना चाहिए। श्योरली अल्लाह विल गिव सस्टेनेंस।